तो दोस्तों, हम इस वीडियो में ज़ेब्रोनिक्स 9900 का साउंड टेस्ट देखेंगे, जिसमें मैंने वूफर का सेटिंग 3 रखा, 555 सराउंड 5 और एक साउंड में टेस्ट करता हूँ। सुनिए प्लीज़। तो दोस्तों, ये जो साउंड टेस्ट था, इसमें लिटरली पूरा आवाज़ सराउंड हो रहा था घर पे, और सैटेलाइट स्पीकर ठीक मेरे पीछे, और जो लेफ़्ट राइट जो साउंड इफेक्ट आना चाहिए, डिलीवर एकदम ज़बरदस्त है। वूफर, अब मैं सोफे के ऊपर बैठा हूँ, सोफ़ा लिटरली पूरा बेस से हिल रहा था। तो ये मैंने 15 वॉल्यूम पे मैंने रखा था, आप देख सकते हैं। अभी एक ट्रेस या करके ऊपर 15-16 की वॉल्यूम में था, और बेस 3 पे रखा था मैंने। अगर वो 5 कर दूंगा तो और ज़्यादा बेस का इफेक्ट आएगा। तो अगर आप लेना चाहते हैं ज़ेब्रोनिक्स का तो बेस्ट रहेगा। अभी ऑफ़र भी आएगा, तो मैंने ये नियर अबाउट 21-22 के में लिया था, डिस्काउंट वगैरह लगाकर। तो अगर आपको इस रेंज में मिलता है तो बेस्ट है। अगर आपको अभी ये 32,000 तक दिख रहा होगा फ्लिपकार्ट में, तो प्लीज़ वेट करना, आपको नियर अबाउट 7,000 to 8,000 का डिस्काउंट मिल जाएगा। चलो, थैंक यू। मैं कोई एक सॉन्ग में लगाता हूँ, और ये अगर मैं ब्लूटूथ वगैरह में लगाऊंगा तो और भी सुंदर आवाज़ आएगा। चलो, थैंक यू गाइस। आप ले सकती है ये ज़ेब्रोनिक्स का 9900, जिसमें आपको इस टाइप का एक माइक भी मिल जाएगा, जिसमें मैंने अभी बैटरी लगाया है। तो इसको प्रेस करके रखेंगे तो ये चालू हो गया। ये चालू हो गया। हेलो, आप इसका आवाज़ टेस्ट कर सकते हैं। हेलो हेलो, इसका सराउंडिंग आवाज़ ज़बरदस्त है। अगर आपको एक छोटी मोटी पार्टी करना है जिसमें आपको गाना गा के लुत्फ़ उठाना है मज़े का, तो आप ज़रूर ले सकते हो। चलो, थैंक यू।